सिस्टम बहुत बढ़िया है। जिस परिवार में एजुकेशन आ गई है, समाज में एजुकेशन आ गई है, वो समाज और परिवार बहुत आगे बढ़ गया। जिस राष्ट्र में शिक्षा बढ़ गई है, वो राष्ट्र दुनिया में तरक्की कर गया। और अब हम आगे बढ़ते हैं। जब एक और वो नाम, जब अभी बेटियों की बात हम कर रहे थे कि बुंदेले हर बोलों की मुंह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली, खूब लड़ी मर्दानी वो तो, एक बार और, खूब लड़ी मर्दानी वो तो, एक बार जोरदार तालियां सभी झांसी की रानियां हैं हमारी। आइए, ये देखिए मंच पर हैं झांसी की रानियां। करो, ओके करो। भारतवर्ष एक महान सभ्यता है जहां मिट्टी भी सोना थी और दिलों के दरवाजे हर मेहमान के लिए खुले थे। इन्हीं दरवाजों से एक दिन घुस आए कुछ क्रूर शैतानी इरादे। हिंसा और अत्याचार के सामने जब घायल हो रही थी हर आत्मा, तब इस मिट्टी के गर्भ से उठ खड़ी हुई। मणिकर्णिका। प्रचंड बोल मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो। है प्रचंड बोल मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो। आन आन शान या की जान का हो दान, आज एक धनुष के बाण पे उतार दो। सैनिकों, पंडोरा पर कब्जा करने का वक्त आ गया है। क्या तुम तैयार हो? तिनका था हमने सवारा, अपनी वो माटी और घर बारा। लुट रहा ये चमन अपना वतन, आंखों से अपनी लुट रहा ये चमन अपना वतन, आंखों से अपनी। आजादी का संग्राम बलिदान मांगता है। हमारा सौभाग्य होगा अगर इस पवित्र मिट्टी को अपने प्राणों की भेंट दे पाएंगे। रही बात मिसाल बनाने की, मैं वो मशाल बनूंगी जो हर भारतीय के अंदर आजादी की भूख बनकर दहकेगी। संकल्प बोल के हम तो निकल पड़े, हर द्वार खोल के गगन कहे विजयी भव, विजयी भव।
जवानी खूब लड़ी